Hey, warm welcome to all my dear students. In the previous lecture, we have discussed the introduction of chemistry of first transition series elements. In this lecture, we are going to discuss electronic configuration of first transition series elements. In this first transition series elements series, there are 10 elements which are starting from scandium having atomic number 21, titanium having atomic number 22, vanadium atomic number 23, chromium 24, manganese having atomic number 25, iron 26, cobalt 27, nickel 28, copper 29, and zinc having atomic number 30. These are the elements starting from scandium to zinc. These are the first transition series elements. And this is the symbol of this first transition series elements. आपको याद करने के लिए इसका एक शॉर्ट फॉर्म है जो मैं बताने जा रहा हूं अभी. स्क टी वक्र मन फेकोनी कुजन, मतलब स्क टी वक्र मन स्कैंडियम टिटेनियम वैनेडियम क्रोमियम मैंगनीज एंड फेकोनी आयरन कोबाल्ट निकेल एंड कुजन का मतलब है कॉपर एंड जिंक. So, in this electronic configuration, now, what is meant by electronic configuration? Electronic configuration ka matlab kya hai? Arrangement of electrons in an atom is known as electronic configuration. And is first transition series elements mein, first atom is, first element ka atomic number hai 21. कि जिसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 एंड 3d1. और इसको हम शॉर्ट फॉर्म में दैट इज द कंडेंस्ड कॉन्फ़िगरेशन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अर्गॉन 4s2 3d1. पिछले साल आपने एस ब्लॉक एंड पी ब्लॉक एलिमेंट्स की पढ़ाई की है, उसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी आपने पढ़े एस ब्लॉक का एलिमेंट्स का और पी ब्लॉक एलिमेंट्स का भी. सिमिलरली हियर electronic configuration is the arrangement of electrons in an atom or any elements. Electronic configuration starts from first shell that is contain only two electrons, that is the 1s2, then 2s2 2p6 there are 8 electrons and 3s2 3p6 again there are 8 electrons, then 4s2 and 3d1. In this electronic configuration, 4s2 is electron is filled before the 3d1. Now my question is, why this can happen or why this occur? 4s2 orbital is filled first and then 3d orbital is filled. And in this transition series, electrons are successively added in d orbital. It means 3d orbitals. Scandium mein 3d1 hai, titanium 3d2 hai, vanadium 3d3 hai, chromium 3d5 hai, manganese 3 again 3d5 hai, iron 3d6 hai, cobalt 3d7 hai, nickel 3d8 hai, copper 3d10 again hai, aur zinc 3d10 hai. Yahan transition series mein only electron d orbital mein add ho jata hai. इंट्रोडक्शन में हमने देखा है कि डी ऑर्बिटल जब पार्शियली फिलिंग रहता है तभी वो उसको हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स बोलते हैं. जब डी 0 है डी 10 होता है तो उसका हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं कंसिडर करते. लेकिन ये जो डी 0 और डी 10 इलेक्ट्रॉन एलिमेंट जो है जिसकी प्रॉपर्टीज ट्रांजिशन एलिमेंट्स के सिमिलर है, इट इज वेरी क्लोज टू ट्रांजिशन सीरीज एलिमेंट्स, देयरफॉर वी कैन कॉल इट इज अ transition elements. In this electronic configuration, jaisa hydrogen ka 1s only one electron rehta hai, unka electronic configuration rehta hai 1s1, then helium ka 1s2, then lithium ka 1s3 rehta hai, 2s1 rehta hai aur beryllium ka 2s2 hota hai. Aage boron se neon tak 2p mein add ho jate hai, uske baad sodium और मैग्नीशियम 3s में ऐड हो जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स.
और अगेन एल्यूमिनियम से आर्गन तक 3p में ऐड हो जाते हैं इलेक्ट्रॉन। इसलिए हम यहाँ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आर्गन, इसके इलेक्ट्रॉन्स टोटल 18 है, वो 18 इलेक्ट्रॉन्स 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 इस ऑर्बिटल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं और अरेंज हो जाते हैं। इसके आगे के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं पोटेशियम और कैल्शियम, वो दो इलेक्ट्रॉन्स 4s ऑर्बिटल में ऐड हो जाते हैं, और उसके बाद स्कैंडियम से जिंक तक एक एक इलेक्ट्रॉन ऐड हो जाता है 3d ऑर्बिटल में। यहाँ 4s ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन ऐड हो जाते हैं और बाद में 3d ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन सक्सेसिवली या सबसिक्वेंटली ऐड हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि 4s ऑर्बिटल की एनर्जी लेवल कम है 3d ऑर्बिटल से, इसलिए इलेक्ट्रॉन पहले s ऑर्बिटल में ऐड हो जाता है और उसके बाद में d ऑर्बिटल में ऐड हो जाते हैं। s ऑर्बिटल में मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन है, इसलिए 4s2 है, और उसके बाद में जो भी इलेक्ट्रॉन ऐड हो जाएगा वो 3d ऑर्बिटल में ऐड होता है। तो इसलिए स्कैंडियम का लास्ट इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन जो है वो 3d1 है, टिटेनियम का है वो 3d2 है, वैनेडियम 3d3 है, क्रोमियम 3d5 है। यहाँ थोड़ा अबनॉर्मल बिहेवियर है क्रोमियम का, क्योंकि जब 3d5 केस में डी ऑर्बिटल जब भी हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉन फिलिंग करते हैं तो एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी अटेन करते हो, क्योंकि वो सिमेट्रिकल अरेंजमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं और उसकी सिमेट्री भी मेंटेन होती है। इसलिए क्रोमियम जो है वो 4s ऑर्बिटल का एक इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल में शिफ्ट करता है और एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी अटेन करता है। सिमिलरली कॉपर इज अगेन डोनेटिंग 1 इलेक्ट्रॉन फ्रॉम 4s ऑर्बिटल टू 3d ऑर्बिटल एंड डी ऑर्बिटल बिकम्स फुलफिल्ड और इट इज फुल्ली फील्ड बिकॉज हाफ फील्ड completely filled and empty orbital it attains extra stability therefore copper shifts electron from 4s orbital to 3d orbital and its electronic configuration becomes concentration of argon 4s1 3d10 and chromium electronic configuration is concentration of argon 4s1 3d5 a abnormal electronic configuration hai do elements ka कि जिसका नाम है क्रोमियम और कॉपर। ये सिर्फ दो एलिमेंट्स ही अबनॉर्मल बिहेवियर करते हैं, क्योंकि क्रोमियम d5 ऑर्बिटल जब फिल d5 इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट होती है d ऑर्बिटल में, तब d ऑर्बिटल हाफ फील्ड हो जाता है और कॉपर में फुल्ली फील्ड हो जाता है। जब भी एनी ऑर्बिटल एम्प्टी हाफ फील्ड और कंप्लीटली फील्ड रहता है तो वो एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी अटेन करता है, क्योंकि उसको सिमेट्री मेंटेन करने और एनर्जी एक्सचेंज करने के लिए। तो इसका हम फिर से स्टडी करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, दिस इज द फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज एक्सटेंड्स फ्रॉम स्कैंडियम, जेड इज इक्वल टू 21, दैट इज द एटॉमिक नंबर, जेड सिंबल रिप्रेजेंट्स और इंडिकेट्स द एटॉमिक नंबर। स्कैंडियम का 21 है और जिंक का एटॉमिक नंबर 30 है। इन केस ऑफ आर्गन 18 इलेक्ट्रॉन्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड एट 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 इन नेक्स्ट टू एलिमेंट्स पोटेशियम एंड कैल्शियम, टू इलेक्ट्रॉन्स फिल इन 4s सबशेल बिकॉज 4s हैज लोअर एनर्जी देन 3d। दिस इज बिकॉज अकॉर्डिंग टू n प्लस l रूल द वैल्यू ऑफ n प्लस l इज लोअर 4 for 4s while it is higher 5 for 3d substrate. आता 4s orbital electron filling का अगोदर करते 3d orbital च्या पेक्षा, तर त्यासाठी हा n plus l rule आहे। हा n plus l rule नक्की काय आहे? n म्हणजे principal quantum number and l म्हणजे angular quantum number किंवा त्याला आपण azimuthal quantum number म्हणतो। हा n plus l ची value जर आपण 4s ची calculate केली तर n जो आहे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर आहे 4s मध्ये 4 आहे आणि s जे आहे त्याची l ची व्हॅल्यू 0 आहे, म्हणून याची टोटल 4 येते। आणि ज्यावेळी आपण 3d कॅल्क्युलेट करू त्यावेळी n ची व्हॅल्यू 3 आहे प्लस l ची व्हॅल्यू d ची 2 आहे, 3 + 2 = 5 होते, म्हणून 5 हे 4 पेक्षा
हायर है म्हणून 3d ऑर्बिटल पेक्षा 4s ऑर्बिटल लवकर इलेक्ट्रॉन फुलफिल करते. इन स्कॅन्डियम द नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन गोज टू 3d सबशेल अकॉर्डिंग टू अबव प्रिंसिपल. इलेक्ट्रॉन एक एक ऍड होत जाईल जसं ट्रान्झिशन सिरीज चालू होईल तसे. हे अकॉर्डिंग टू अबव प्रिंसिपल. अबव प्रिंसिपल काय आहे तर लोएस्ट एनर्जी बिईंग फिल्ड फर्स्ट. ज्याची एनर्जी कमी असेल त्याचा इलेक्ट्रॉन फिल होईल पहिल्यांदा, त्यानंतर सक्सेसिवली सबसिक्वेंटली एक एक इलेक्ट्रॉन ऍड होत जाईल. हे स्कॅन्डियम इज द फर्स्ट एलिमेंट ऑफ ट्रान्झिशन सिरीज. आफ्टर स्कॅन्डियम इच सक्सेसिव्ह इलेक्ट्रॉन ऍड्स टू 3d सबशेल टिल इट्स कॅपॅसिटी इज फुलफिल्ड. हेन्स जनरल इलेक्ट्रॉन कॉन्फिगरेशन कॅन बी रिटन ऍज कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ अर्गॉन 4s 1 ऑर 2 3d 1 टू 10. डिटेल इलेक्ट्रॉन कॉन्फिगरेशन कॅन बी रिटन इन टेबल. इन दिस ट्रान्झिशन सिरीज देर आर टू अबनॉर्मॅलिटीज ऑब्झर्व्ह इन द इलेक्ट्रॉन कॉन्फिगरेशन. द एलिमेंट क्रोमियम इज एक्सपेक्टेड टू बी कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ अर्गॉन 4s टू 3d 4, बट ऍक्च्युअली इट इज ऑकर्स कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ अर्गॉन 4s 1 3d 5. दिस इज बिकॉज हाफ फिल्ड डी सबशेल इज एक्स्ट्रा स्टेबल. देन सिमिलर इज द केस विथ कॉपर इन विच एक्सपेक्टेड कॉन्फिगरेशन इज कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ अर्गॉन 4s टू 3d 9, बट ऍक्च्युअल कॉन्फिगरेशन इज कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ अर्गॉन 4s 1 3d 10. दिस इज ड्यू टू एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी ऑफ कम्प्लीटली फिल्ड डी सबशेल. इन बोथ ऑफ दिस केसेस ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन टेक्स प्लेस फ्रॉम 4s टू 3d विच प्रोवाइड्स एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी टू द एटम ड्यू टू सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अँड एक्सचेंज एनर्जी फिनॉमेना. सो वी आर स्टॉप हियर.